दोस्तों, ये आदमी इसमें ऑरेंज डालता है तो वो डबल हो जाता है। फिर ये बंदा उसमें एक बॉटल डालता है तो वो भी डबल हो जाती है। फिर ये बंदा अपनी पॉकेट से सिगरेट का एक बंगल निकालकर उसमें डाल देता है और वो भी डबल हो जाता है। फिर ये बंदा अपने कुछ पैसे डाल कर देखता है और वो भी जादू से डबल हो जाते हैं। फिर ये बंदा अपने सारे पैसे और सामने रखी सारी चीजें उसके अंदर डाल देता है। पर आगे क्या हुआ वह देखने से पहले आप स्कूल जाते हो या कॉलेज, कमेंट में बताओ। दोस्तों, आखिरी में वो शटर बंद हो जाता है और उस बेचारे की सारी चीजें चली जाती